लोगों को सिर्फ मेरी कामयाबी दिखती है, लेकिन इस कामयाबी के लिए मुझे जो तपना पड़ा है शायद वो कोई नहीं देख पा रहा है। इस कामयाबी के लिए मैंने कई रातें बिना सोए गुजारी है। मैंने इस कामयाबी के लिए कई दिन ऐसे भी देखे हैं जब मुझे भरपेट खाना भी नहीं मिला। मुझे इस कामयाबी के सफर में बहुत बार लोगों ने रिजेक्ट किया है, लेकिन मेरा खुद से जिद था कि मैं कुछ भी करूंगा लेकिन हार नहीं मान